अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी इधर आ गए हैं। ये करेन इधर से निकल रही है, इसके बाद जो है हमारा नंबर लगेगा। अभी ये जा रही है, अभी हम अंदर जाएंगे, हमारी गाड़ी जो अनलोड होगी। तो तमाम दोस्तों का शुक्र हमारे साथ बन रहे। इधर फोरमैन भी है, आज इधर फोरमैन भी खड़ा हुआ है। देखेंगे ये उतारने के लिए पायलट आया, इधर ये खड़ा है। कुछ मगरूर, कुछ नखरा करते हैं, कुछ नईस बंदे होते हैं, नईस बिल्कुल। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा काम है, 4-5 फोर्कलिफ्ट लगे हुए हैं। ये मौलवी साहब खड़ा है। तो इंशाल्लाह दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैरियत है। ये क्रेन के साथ ना अभी लॉन्च के ऊपर सामान लोड कर रहे हैं। ये छोटी लॉन्च नहीं है, बड़ी लॉन्च है। ये देखो, ये बहुत ही मुश्किल काम है। तकरीबन 50 के ऊपर गर्मी है, फिर भी इधर मज़दूर लोग ये काम करते हैं, ठीक है ना। इसलिए कहते हैं कि पाकिस्तान में रहने वालों परदेसी को तंग नहीं किया करो। कोई आईफोन मंगवाता है, कोई 11, कोई 14, कोई 15। तो इसलिए बराए मेहरबानी खाली खाने पीने के पैसे मंगवाया करो, सही है ना। ऑटो से क्या क्या मिल रहा था? हाँ, 15 से 40 बढ़ता ही। हाँ, 15 से तक देना। अच्छा, ये 15 तो चलो तो जितना और चलेगा। चाय पीनी तो चाय पिलावा, ठुके नहीं ना भाई, चाय पिलावा। ये हमारी मिनट सेकंड वीडियो बाहर जा में 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। ये देखो दोस्तों, अभी अल्हम्दुलिल्लाह आ गया पैसा। ओके, और मेरी शक्ल है भी ना भाई। ओके बस ठीक है, ओके करेंगे। क्या हाल करेंगे है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैरियत है। उम्मीद करता आप सभी खैर खैरियत हो। यार प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल मलकू यूएवल्यू को सब्सक्राइब करें और बेल के घंटे को बटन को दबा दें, ठीक है ना। इंशाल्लाह आपके उम्मीद करता हूँ कि ये हमारी जो वीडियोज़ होती हैं आपको पसंद आएंगी। तो आप जो है ना अपनी राय का इजहार भी करें कि यार किस टाइप की मैंने वीडियो बनानी है और कैसे बनानी है, थोड़ा बताएंगे तो इंशाल्लाह आपको अपनी पसंदीदा वीडियोस मिलेगी। बाकी अल्लाह मौला आपको सलामत रखे, अपने ज़माने में रखे। तमाम दोस्तों से फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। ये आपको हम डेली जो है नया एरिया दिखाएँगे अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरती VIP। ये अल्हम्दुलिल्लाह कारोबारी एरिया है, लोडिंग अनलोडिंग अल्हम्दुलिल्लाह पूरा का पूरा पाकिस्तानी मजदूर जो है ना इधर से पूरा का पूरा घर चलता है अल्हम्दुलिल्लाह। एक आदमी कमाने वाला है, उसका जो है ना पाकिस्तान में तकरीबन कोई 10-15 आदमी खाने वाला होता है, ठीक है ना। आई लव यू दुबई, दुबई जिंदाबाद। और खैर खैरियत है, ठीक ठाक हो।